अनामिका गाना। बरसात का मौसम चल रहा है और बरसात के मौसम में अक्सर लोग भीग जाते हैं। भीगने के बाद सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार होना एक आम बात है। और अगर किसी एक व्यक्ति को सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार जो भी होता है वह संक्रामक रूप से एक दूसरे में फैलता है। किंतु मैं आज सिर्फ खांसी के संदर्भ में आपको कुछ अच्छी जानकारी देना चाहूँगी। खांसी के लिए आप सबसे पहले अच्छा होगा कि आप घरेलू नुस्खा अपनाएं और यह शरीर में खांसी, सर्दी, जुकाम, बुखार सबको ठीक तो करती है, साथ में शरीर के इम्यूनिटी पावर को भी सुदृढ़ करती है। फिर भी अगर आप घरेलू उपाय करने के बावजूद भी स्वस्थ नहीं होते तो आप होम्योपैथ के द्वारा अपना इलाज कर सकते हैं। होम्योपैथ से इलाज करना सुगम व भविष्य के लिए सुरक्षित होता है। सबसे पहले बात करेंगे, अगर आपको बहुत जोर से खांसी होती है, कफ पीले रंग का निकलता है, आपको प्यास और आपके मुंह का स्वाद दोनों बिल्कुल खत्म सा हो गया है और ठंडी हवा आपको बहुत पसंद है या ठंडी हवा आपको अच्छा लगता है, तो आप पल्सिट्ला 30 सुबह, दोपहर व शाम 2-2 बूंद लें। गला आपका बैठ गया है, साथ में खांसी हो रहा है, खांसते खांसते आपको पेशाब निकल जाता हो, तो ऐसी स्थिति में आप कॉस्टकम 30 2 बूंद सुबह, दोपहर व शाम इस्तेमाल करें, जल्द ही ठीक हो जाएगा। खांसते समय छाती में अगर बहुत दुखन हो, हाथ से दबाने के बाद आपको अच्छा लगे और प्यास बहुत ज़्यादा हो, तो आप ब्रोनिया 30 नंबर की दवा लें, आपको बहुत ज़्यादा आराम महसूस होगा। सुबह, दोपहर और शाम 2-2 लेना शुरू करें। जब खांसी ठीक हो जाए तो ब्रोनिया रोक दें। अगर आपको तेज खांसी है, ऐसा लगे जैसे सिर या छाती फट जाएगा, रात में बिस्तर की गर्मी से और ज़्यादा खांसी बढ़ जाता हो और प्यास बिल्कुल भी ना हो, तो आप मर्क सॉल्ट 30 का प्रयोग करें सुबह, दोपहर व शाम, तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा करेगी। अगर आपका छाती में बहुत ज़्यादा कफ जमा हो गया हो और घड़ की आवाज़ आती हो, लेकिन कफ बहुत मुश्किल से निकलता हो या निकलता ही नहीं, तो ऐसी स्थिति में सबसे अच्छी दवा है एंटीमटॉड। एंटीमटॉड 30 नंबर की सुबह, दोपहर व शाम ले, बहुत ज़्यादा और बहुत जल्दी आपको इस खांसी से मुक्ति मिल जाएगी। खांसते हैं तो ऐसा महसूस होता है कि आपकी खांसी सीटी के रूप में बज रही हो, आपका गला पक गया हो। ऐसी स्थिति में स्पोंजिया 30 का प्रयोग करें, बहुत जल्दी आपका गला साफ हो जाएगा और खांसी चली जाएगी। आप खांसी के लिए अगर यह सब समस्या, यह सब दवाई आपको ठीक नहीं लग रही, आपको लगता है कि आप एक दवा का प्रयोग करें और खांसी ठीक हो जाए, तो इसके लिए आप बीजल मिक्सचर आता है होम्योपैथी में, जो कंपोजिशन में बहुत सारी उसमें दवाएं डली होती है, तो आप बीजल मिक्सचर किसी भी होम्योपैथ स्टोर से आप लेकर आएं, बहुत जल्दी ही आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। सबसे ज़्यादा आप घरेलू उपाय में आप थोड़ी सी फिटकरी का चूरन गुड़ के साथ आप लें, तो आप देखेंगे कि आपके फेफड़ों में जमा कफ, आपके गले में जमा कफ निकल जाएगा और आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अगर आप फिटकरी का सेवन गुड़ के साथ करते हैं तो वह सिर्फ फेफड़ों का जमा हुआ कफ ही नहीं,
वह आपके आंतों में जो जम गया है कफ, बहुत ज़्यादा ठंड या भीग जाने से जो कफ तैयार हुआ, जो आपके आंतों तक में भी चला गया है, तो वहाँ से भी कफ को घुला कर निकाल देती है फिटकरी। या आप एलोमेन जो फिटकरी से बनी एक होम्योपैथ दवा है, उसका भी आप प्रयोग कर सकते हैं। इससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा महसूस होगा। फिर भी मैं यह कहूँगी कि आप किसी अच्छे अपने नज़दीक कुशल होम्योपैथ चिकित्सक से परामर्श के बावजूद ही आप किसी भी दवा का प्रयोग करें। चूँकि हर व्यक्ति का अलग अलग व्यक्तिगत लक्षण होता है और उसी के आधार पर होम्योपैथ दवा का प्रयोग किया जाता है। इसलिए अच्छा रहता है कि आप अपने नज़दीकी किसी कुशल होम्योपैथ चिकित्सक से सलाह लेने के बाद दवा का प्रयोग करें। अगर यह वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं। मेरी जो नई वीडियो आ रही है तो उसकी जानकारी आपको पहले हो जाए। मुझसे आप और क्या जानकारी चाहते हैं होम्योपैथ दवा के संदर्भ में, तो उसके लिए आप कमेंट कर सकते हैं तथा शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।